સુરત શહેરમાં ફરી સિટી બસ બની બેફામ સુરતના પાંડેસરા વડોદ ગામની અકસ્માતની ઘટના સિટી બસ દ્વારા એક નાના બાળકને ચપેટમાં લેતા સ્થાનિક લોકોમાં રોષ વાસુ નામક બાળકને સિટી બસ અડફેટમાં લીધો પરિવારનું જણાવું હતું કે ડ્રાઈવર નશાના હાલતમાં બસ હાકારતો હતો હાલ બાળકને પ્રાઇવેટ હોસ્પિટલમાં સારવાર માટે ખસેડવામાં આવ્યો છે जो, जो गुजरात सबसे पहला खबर आपती सूरत एक्सप्रेस न्यूज चैनल डायरेक्टर राजेश तो ये गाड़ी दोनों पी रखी थी जो इसमें सवारी बैठी थी बस के अंदर वो सब बोल रहे थे दोनों पी रखे थे तो वो दोनों बच्चे पे चढ़ा दिया एक बच्चे तो उधर चला गया एक बच्चे पे वो ऐसा टन मार रहा था ना नशे में तो दोनों बच्चे का दोनों पैर चले गए दो बच्चों को एक बच्चे का एक बच्चा। एक बच्चे का दूसरा बच्चे का कुछ नहीं हुआ हां दूसरे को कुछ नहीं हुआ फिर उसको बाहर ले गए हॉस्पिटल गया कितने लोग थे मतलब यहाँ पे जो ड्राइवर भागा था आप लोगों को इधर को 50 60 लोग थे तो तो हम लोग, लोग। पूरा ये आवास है हमारा पूरा कटा हो गया इधर गणेश ना भी उड़ा गया था तो आज ये, लोग ना ये बस वाले बस वाले कोई भी देख के बस नहीं चला रहे पूरे नशे के अंदर क्या पता कौन सा नशा कर रहा है जितने भी सवारी थी वो सवारी को पूरे को शीशा बंद करके लोक करके फिर वो फरार हुआ मौके में बच्चे की ऐसे हालत बहुत खराब हो रखी थी खून चालू बच्चे दोनों पे हमारे को इंसाफ चाहिए मेरे को ड्राइवर इधर चाहिए मांग है हमारी ड्राइवर इधर चाहिए पुलिस आई थी पुलिस को फोन किया दो दोपे फिर पुलिस आई थी पुलिस मेरा नंबर ले गई जो सवारी इसके अंदर थी कुछ कुछ नहीं किया पुलिस इधर सवारी थी उस दो सवारी का नंबर ले गया सवारी वो बोली थी भाई सब पी रखी थी ये पुलिस वाले तीन बारी मरते मरते बनचे हम लोग हमारा शीशा बंद करके सवारी से बंद करके वो फरार हो गए मौके पर